कि किस तरीके से हर पार्ट्स के अंदर वायरिंग की जाती है। अब ये रेड वायर है, इसको लगाएंगे रनिंग पे। हमें वायर का कलर कोड याद रखना है कि कौन सा वायर हमने कहाँ लगाया है। और ये येलो वायर है, इसको लगाएंगे हम स्टार्टिंग पे। ठीक है। अब हम लेंगे अपना कैपेसिटर। ये हमारे पास कंप्रेसर का 45 MFD का कैपेसिटर है जो 1.5 टन के लिए यूज़ होता है। हमने किसे रनिंग बनाया था, किसे स्टार्टिंग बनाया था, ये बात हमें याद रखनी है। हमने रेड वाले को रनिंग बनाया तो हम जिस पे ज़्यादा टर्मिनल है उस पर लगा देंगे और जिस पे कम टर्मिनल है उस पर स्टार्टिंग लगा देंगे।